रखा हुआ और एक ग्लूकोज का पाउच, लाइटर का जरूरत रहेगा और कार्बाइड भी लगेगा। हम लोगों ने पहले ही इसे पानी करके डाल दिया है। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि किसी रासायनिक के लिए वेल्डिंग मशीन का प्रयोग किया जाता है, तो कार्बाइड ऐसे ही सब बनकर वेल्डिंग मशीन बनते हैं। अब मैं आप लोगों को ये दिखाने जा रहा हूँ।